जल्दी चलो, घर बारिश आने वाला है। ठीक है मुनी, तुम जल्दी से बैठो। यार मुनी, तुम तो दिन प्रतिदिन वजन होती जा रही हो। क्या खाती हो? मैं कुछ नहीं खाती, तुम धीरे धीरे आलसी होते जा रहे हो। ऐसी कोई बात नहीं है, मैं तो बहुत ही वफादार कुत्ता हूँ। मुझे सब पता है कि तुम कितने वफादार हो। तुम अगले महीने ही तो एक कुतिया के साथ उनके घर चले गए थे, मुझे छोड़कर। छुटकी वो बेचारी डर रही, इसलिए मैं उसे उनके घर छोड़ने गया था। चिंटू, शायद तुम भूल रहे हो कि वो कुतिया मेरी दोस्त प्रिया का है और वो मुझे सब कुछ बता दिया है कि तुम रात के 10 बजे कहाँ जाते हो। छुटकी, अब हम घर आ गए हैं, ये सब बात नहीं करेंगे, और अगर ये बात मम्मी सुन ली तो मुझे घर से बाहर जाने नहीं देगी। अगर तुम चाहते हो कि ये बात मैं मम्मी को नहीं बताओ तो आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो।